प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो सब? मेरा नाम है मोहम्मद अकरम और आप देख रहे हैं देसी पकवान विद अकरम। आज हम आपको बनाना सिखा रहे हैं आलू मटर चिकन का सालन किस तरह बनाया जाता है और इसमें क्या क्या डाला जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो प्यारे दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। केतली में डाले हमने घी को ऐसा ऐसा गर्म करना शुरू कर दिया हमने। जब घी गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम प्याज डालेंगे। आहिस्ता आहिस्ता हमारा घी गर्म हो रहा है। जब हमारा घी गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम प्याज डालेंगे। घी गर्म हो गया हमारा, अब इसके अंदर प्याज डालते हैं। अभी प्याज भुनना शुरू हो गए हैं। जब ये भुन जाएंगे इसके अंदर दोबारा हम हरी मिर्च डालेंगे, लहसुन का पेस्ट और टमाटर डालेंगे। प्याज हमारे हो गए, अभी डालते हैं हरी मिर्च, टमाटर और इसके साथ ही अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया। अभी इसके अंदर डालेंगे हम लाल मिर्च, लाल मिर्च कम ही खानी चाहिए। हल्का सा पानी डाला है, नीचे ना लग जाए। अभी डालेंगे हल्दी, मिक्स करेंगे हल्दी को। हल्दी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है इंसान के लिए। थोड़ा सा पानी डालेंगे, ये नीचे ना लग जाए। अभी चिकन डाल रहे हैं, इसके अंदर मसाला हमारा बन गया है तो इसके अंदर हम चिकन डालेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अच्छी तरह मिक्स करना है, पूरे मसाले के अंदर ये चिकन है जो मिक्स हो जाए। हल्का सा पानी लगाएंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लें इसको। चिकन को अच्छी तरह भूनना है आपने।
चिकन को अच्छी तरह भुनने के बाद हम डाल रहे हैं मटर डालेंगे और इसके साथ ही हम आलू डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हल्का सा पानी लगाएंगे कि ये जल्दी गल जाए। आलू वगैरह थोड़ा सा पानी लगा लिया इसको। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत हो गया है और अच्छी खुशबू आ रही है। अभी जायके के लिए हम इसके अंदर ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरे का जायका बहुत अच्छा होता है, ख़ास कर सालून के लिए। ज़ीरा डाल दिया, इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे हम। अभी शोरबे के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे, 1 गिलास, कि इसका शोरबा भी बन जाए। शोरबा नज़ले ज़ुकाम के लिए अच्छा होता है। शोरबा पीने से नज़ला ख़त्म हो जाता है, लेकिन चिकन का नहीं, देसी मुर्गे का। अभी इसको आग पे पका रहे हैं। जब इसमें उबाल आ जाएगा तो इसको नीचे उतार लेंगे। देखो दोस्तों, पानी में उबाल आ गया है। अभी थोड़ा सा पानी खुश्क हो जाएगा तो ये बहुत मज़ेदार बन जाएगा। अभी पानी ज़्यादा है इसके अंदर, आप देख सकते हैं इसमें। अभी पानी खुश्क हो गया है, थोड़ा सा बाकी है तो ये खुश्क हो जाएगा तो बहुत मज़ेदार लगेगा ये। अभी इसके ऊपर ढक्कन देते हैं, ये मज़ीद पानी खुश्क हो जाए। दोस्तों तो फाइनली हमारी ये डिश तैयार हो गई है, देख सकते हैं अब। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।